इंडियन रेलवेज ने 2030 तक नेट जीरो कार्बन एमिटर बनने का टारगेट सेट किया है और इस मिशन के लिए एक जबरदस्त कदम उठाया गया है। हाइड्रोजन ट्रेन्स। पहला हाइड्रोजन फ्यूल ट्रेन का प्रोटोटाइप 2024 के दिसंबर तक हरियाणा के जींद सोनीपत रूट पर दौड़ने वाला है। इस प्रोजेक्ट का नाम रखा गया है हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज, जिसमें 35 हाइड्रोजन ट्रेन्स हेरिटेज और हिली रूट्स पर चलेंगी। ये ट्रेन्स जीरो पोल्यूशन करती हैं, इन्वायरमेंट फ्रेंडली हैं और रेलवे के ग्रीन फ्यूचर को सपोर्ट करती हैं। रेलवेज इसमें 2800 करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रही है और सोलर प्लांट्स, HOG टेक्नोलॉजीज जैसे इनिशिएटिव से अपना मिशन और स्ट्रॉन्ग कर रही है।